स्थानिया और फ्रांस को भी फैसले से आग्रा कर दिया गया तहरान का जारियत पर मुंह तोड़ जवाब तला की ईट बजा दी हर तरफ तबाही चार अफरा हालात नब्बे ऐसी जख्मी सहूनी वजारत दफा और फौजी हेडक्वार्टर समेत दस मकाम को टारगेट किया गया बस्ती इसराइल में कसीजना चावत समेत मुताद इमारत मलबे का ठे हर तरफ घूमने के बादल छतें उड़ गई गलियों में खड़ी दर्जनों गाड़ियां तबाह इसराइली दारत के वकील जर जमीन बंकर में दबक गए अमरीकी सफी का भी पांच बार शेल्टर में पना लेने का एतराब ईरान का कई मिसाइल और दो एफ थर्टी फाइव समेत तीन इसराइली तैयारे मार गिराने खातून समेत दो पायलट गिरफ्तार करने का दावा संगीन गलती करने वाली सोनी हुकूमत बच नहीं पाएगी जो भी इसराइल की मदद को आएगा उसे हदफ बनाया जाएगा आज का ऐलान इसराइल के नए हमले तेहरान समेत कई शहरों पर क्रूज मिसाइल दाग दिए जबकि चीफ मिलिट्री ऑपरेशन जनरल महदी रबानी और जनरल स्टाफ हेड ऑफ इंटेलिजेंस जनरल गुलाम महराबी शहीद मजीद तीन एटमी सांसद भी जामे शहहात पहुंचकर गए अली बकाई मंसूर अस्करी और सईद शामिल तेहरान में रिहायशी कम्प्लेक्स पर भी हमला बीस बच्चों समेत साठ शहरी शहीद है एयरपोर्ट पर भी सफरी बमबारी असदाबाद मिलिट्री बेस पर आग भड़क उठी मशरफी आजान में चार हदाफ निशाना जनजान खरमाबाद और खरमान शाह में जोरदार धमाके मुल्क भर में फ्लाइट ऑपरेशन बदस्तूर मोतल ईरान में इसराइल और मुसाद के लिए जासूसी किसने की रास खुलने लगे पांच अफरा गिरफ्तार ईरानी मीडिया के मुताबिक इसराइली ड्रोन स्मगल करने वाली गाड़ियां कब्जे में ले ली गई इसराइल ईरानी हमलों से होने वाले नुकसान छुपाने लगा अमरीकी टीवी के रिपोर्टर को मिलिट्री कंपाउंड की रिपोर्टिंग से रोक दिया गया इसराइल की मुहिम ये इलाकाई अमन और इस्तेगाम के लिए संगीन खतरा पाकिस्तान मुश्किल की इस घड़ी में ईरान के साथ खड़ा है वजीराजम शहबाज शरीफ की ईरानी सदर मसूद याम से टेलीफोनिक गुप्तगु जारी तारीवानी की खुली खिलाफ वर्जी करार ईरानी आवाम के साथ यकजहती का इजार दोनों रानुमान का करीबी रामे बरकरार रखने पर इतफाक शहबाज शरीफ और तुरसद रजतवान का भी रहा बैन अलावा सलामती के लिए पुख्ता आजम का यादा ईरान पर इसराइली हमलों के हवाले से तबादा ख्या जारहाना इकदाम फौरी रोकने का मुतारबा तो एक सदर का भी ईरानी हम मनसब को टेलीफोन सऊदी वलीहद मोहम्मद बिन सलमान ऐसी रहा खत्ते की तशवीश राजा तैयब ने कहा इसराइल ख़त्ते के इसकाम के लिए सबसे बड़ा खतरा है नेतिया के मुस्ता को आग में धकेलने के दर पे, कश्मीर की कम करने के लिए जारिया ऐसी रोकना होगा ईरानी वजी खार्जा बासाक्षी और सरबरा यूरोपी यूनियन खार्जा पॉलिसी का राबता खत्े की सूरत आरोप तबादला ख्याल की लिए कोशों की यकीन ईरान और अमेरिका के दरमियान आज शेड्यूल जोहरी मुजात का छठा दौर मनसूख हमान के वजी खार्जा ने तदीक कर दी डोनाल्ड ट्रंप ताइर के साथ बातचीत जारी रखने का ख्वाहमंद रूसी अमन सबसे रामे में मशाक की सूरत हाल का जायजा इसराइली हमला ईरान के खुद मुख्तारी की संगीन खिलाफ है वाई -सी की जाने से मजम्मत बयान में कहा गया सहूनी जालियत से इलाके काम खतरे में डाल दिया सलामती काउंसिल हमले फौरी रखवाए इसराइली हमलों के पेश नजर पाकिस्तानी शहरियों को ईरान का सफर न करने की हिदायत हुकूमत ने नई ट्रेवल एडवाइजरी जारी कर दी ईरान में मौजूद पाकिस्तानी की बाहिफाजत वापसी के लिए इकदाम जारी आज मुस्लिम दुनिया जो है मुतहिद ना हुई और अपने अपने एजेंडे पे अपने अपने मफाद का तहफुज करती रही तो सबकी बारी आ जाएगी इसराइल के साथ जहां जहाँ भी इस्लामी दुनिया में ताल्लुक हैं उनको मुनकता होना चाहिए इसराइल ईरान यम और फलस्तीन को हदफ बना चुका मुतहद ना हुए तो सबकी बारी आएगी तमाम मुस्लिम ममालिकास खत्म करें वजी दफा का मुताबा खादा आसिफ का इसराइलीस बुलाने और शामली आरोप भी जोर कहा भारत के खिलाफ ऑपरेशन बुनियान मरसूस से कौम इज्जत और वकार बुलंद हुआ पाकिस्तान कल भी मुकम्मल तैयार था और आज भी है करदम बल ए और टी टी पी वाले भारतीय एजेंट के हम दर्द गद्दार हैं किसी एक शख्स की पूजा करने से कौमी नहीं बनती कौमी असम्बली में खाजा आसिफ की तकरीर के दौरान ऑपोजिशन का शोर शराबा जंग किसी मसले का हल नहीं तनाजात मुजातरी तो ऐसी ही खत्म हो सकते हैं आलमी बरदरी ईरान इसराइल जंग बंदी के लिए किरदार अदा करे पार्लिमानी वक्त के सरबरा बिलावल भुट्टो की एचमी ताकतें होने के बावजूद बाद भारत कशीदगी तेजी ऐसी बढ़ी पाकिस्तान को माहौलियाती चैलेंज का सामना है ऐसे में भारत की पानी बंद करने की धमकी का मकसद दिलााना है अमेरिकन इंसाफ ने विफाकी बजट मुस्तरद कर दिया बजट डेड ऑन अराइवल बन चुका ये है आवाम पर झुल्म है पेट्रोल की कीमतें बढ़ेंगी रुपए की कदर कम होगी अपोजीन लीडर उमर यूके प्रेस कॉन्फ्रेंस भारतीय शहरियत के खतरे के पेश नजर दिफाई अखराज बढ़ाने की हिमाचत शिवली फराज की नए टैक्स कमरी पर तनकीदी रहनामाओं की जानब ऐसी ईरान पर इसराइली हमलों की मजम्मत सिंध के मनूबों को सपोर्ट न किया तो विपाक बजट की हमारे नहीं करेंगे वजी अला सिंह सैयद मुराद अली शाह की पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस बोले विफाक ज्यादा टैक्स सुबह ऐसी जमा करता है अपने वादों पर अमल करे मसाइल फराम करे माली साल की अपोजिशन का शोर शराबा किसी मसले का हल नहीं तनाजियात मुदारी तो तो से ही खत्म हो सकते हैं आलमी बरादरी ईरान इसराइल जंग बंदी के लिए किरदार अदा करे पार्लियमानी के सरबराब भुटो की ताकत होने के बावजूद पाक भारत कश्मीरी की तेजी ऐसी बढ़ी पाकिस्तान को माहौलियाती चैलेंज का सामना है ऐसे में भारत की पानी बंद करने की धमकी का मकसद इश्तिया दिलाना है अमेरिकन इंसाफ ने विफाकी बजट मुस्तरद कर दिया बजट डेड ऑन अराइवल बन चुका यह आवाम पर झुल्म है पेट्रोल की कीमतें बढ़ेंगी रुपए की कदर कम होगी ऑपोजिशन लीडरों मरयू की प्रेस कॉन्फ्रेंस भारतीय जारियत के खतरे के पेश नजर दिफाई अखराजार बढ़ाने की हमायत शिबली फराज की नए टैक्स खबर पर तनकीद रहनुमाओं की जानब से ईरान पर इसराइली हमलों की मजम्मत सिंध के मंसूबों को सपोर्ट न किया तो विफा बजट की हिमायत नहीं करेंगे वजीरा सिंध सैयद मुराद अली शाह की पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस बोले विभाग ज्यादा टैक्से सुबह से जमा करता है अपने पर अमल करें मसाइल फराम करे माली साल के अख्ताराम पर रिकॉर्ड एक हजार चार सौ साठ स्कीमें मुकम्मल करने जा रहे हैं कराची के लिए सालाना तरक्याती प्रोग्राम में दो सौ छत्तीस अरब रुपए रखे फाइनेंस बिल में कोई नया टैक्स नहीं लगाया हैदराबाद मोटावेज का मंसूबा अगले दो साल में मुकम्मल करना चाहते हैं कोशिश होगी दो बिलियन डॉलर से ज्यादा माबा विफाक अपने से बनाए विफाक की वजी मुबाद खान का मुरादिशा की प्रेस कॉन्फ्रेंस रद्द अलम का पिछली हुकूमतों के मोटरवेज ना बनाने पर कुछ नहीं कहना चाहता मेरी जिम्मेदारी गुजश् एक साल की है वजी अला सिंह का शुक्रिया उनके पच्चीस अरब की जरूरत पड़ी तो जरूर अहमत देंगे लिहारी एक्सप्रेस वे आरोप काम जारी है जल्द मुकम्मल कर लेंगे एम डी आर को कारोबारी अफराद की गिरफ्तारी का सेनेट की कमेटी खजाना ने शरीफ मुखारत कर दी वजी खजाना ने मामले पर गौर की करा दी गिरफ्तारी ऐसी मुख्य शेख को तो फौरी तौर पर वापस दिया बिजनेस कमेटी हर किसम का टैक्स देगी लेकिन अपनी तोहम बर्दाश्त नहीं करेगी पाकिस्तान बिजनेस फॉरम का वजी आजम शहबा शेख को खा टेम्पर्ड गाड़ियां कानूनी तरीके से खरीदने वालों के लिए बुरी खबर ऐसी गाड़ी शुदा ही करार पाएगी दोबारा विराम भी नहीं हो सकेगी बीस दिन बाद नाकारा बना दिया जाएगा कमेटी ने बजट में आम तरीन कानूनी तजवीज की मंजूरी दे दी इसराइल की गजा पर मुजालिम जारी मुख्तलिफ़ लाखों में बम्बारी दो रोज में दब्बे शहादतें छह सौ ऐसी फलस्ती जख्मी इसराइली फोर्सेज ने मगरबी किनारे में मुकम्मल लॉकडाउन लगा दिया इसमारिया में गजा मार्च की शिकायत पर पथराओ मसा फल्स्त के दो रियाती हल से मुतल न्यूयॉर्क में शेड्यूल कॉन्फ्रेंस मुतरिक फ्लाइट ऑपरेशन मोतल होने के बायस फलस्तनी सदर की शिरकत से माजत फ्रांससी सदर ने भी मकाम और वक्त तब्बील करने का मुतालबा किया था की में स्पीकर, शोहर दोनों को ब्रोक लेकिन पार्क में घर में घुस का निशाना बनाया गया हमलावर की तलाश जारी फायरिंग के एक और वाकई में डेमोक्रेटिक सेनेटर और अहलिया शरीर जख्मी जनबी अफ्रीका आईसीसी टेस्ट चैंपियन बन गया की में को पांच विकेट से शिक्ष दो तो सौ बयासी रन के ताकत में यादगार सेंचुरी एक सौ छत्तीस में चार हजार में जोरदार धमाके मुल्क भर में फ्लाइट ऑपरेशन मोत्तल ईरान में इसराइल और मुसाद के लिए जासूसी किसने की रात खुलने लगे पांच अफरा गिरफ्तार ईरानी मीडिया के मुताबिक इसराइली ड्रोन स्मगल करने वाली गाड़ियां कब्जे में ले ली गई इसराइल ईरानी हमलों से होने वाले नुकसान छुपाने लगा अमरीकी टीवी के रिपोर्टर को मिलिट्री कंपाउंड की रिपोर्टिंग से रोक दिया गया इसराइल की मुहिम जो इलाका यम और इसका एगाम के लिए संगीन खतरा पाकिस्तान मुश्किल की घड़ी में ईरान के साथ खड़ा है वजीराजम शहबाज शरीफ की ईरान सदर मसूद की, की खिलाफ वर्जी करार ईरानी अवाम के साथ यजहती का एसार दोनों रन का करीबी राबते बरकरार इतफा शहबाबाज शरीफ और का भी राम सलामती के लिए पुख्ता आजम का यादा ईरान पर इसराइली हमलों के हवाले ऐसी जवाबा ख्याल जारा इकदाम फौरी रोकने का मुतलबा तो एक सदर का भी ईरानी हम मनसब को टेलीफोन सऊदी वली है मोहम्मद बिन सलमान से राबा खत्ते की तशवीश राजा तैयार ने कहा इसराइल खत्ते के इसम के लिए सबसे बड़ा खतरा है लेकिन यह हम शकेलने के दर पर कश्मीर की कम करने के लिए जारिया से रोकना होगा ईरानी वजी खार्जा बासरा और सररा यूरोपीय खारजा पॉलिसी का राबाद खत्े की तबादला ख्याल की कोशिशों की ईरान और अमरीका के दरमियान आज शेड्यूल जबहरी मुजाकर का छठा दौर उमान के वजीराज ने तस्दीक दी डोनल्ड ट्रंप ईरान के साथ बातचीत जारी रखने के खाइशमंद रूसी अमन सबसे में मशर उस की जायजा इसराइली हमला ईरान की संगीन खराबरती है कहा गया सहूनी जालियत से इलाके काम खतरे में डाल दिया सलामती काउंसिल हमले फौरी रुकवाए इसराइली हमलों के पेश नजर पाकिस्तानी शहरियों को ईरान का सफर न करने की हिदायत हुकूमत नई